हेलो एवरीवन। आज का हमारा टॉपिक है हार्ट मर्मर्स। लेट्स जस्ट बिगिन द वीडियो। फर्स्ट ऑफ ऑल ये होते क्या हैं, इनकी डेफिनेशन क्या है। ये वूशिंग साउंड्स होते हैं जो प्रोड्यूस हो रहे होते हैं टर्बुलेंट फ्लो ऑफ ब्लड से अक्रॉस द डिफेक्टिव वैल्व और ऑब्स्ट्रक्टिव वैल्व। टर्बुलेंट इज लाइक वॉयलेंट और अनस्टेबल फ्लो होता है अगर ब्लड का, या बहुत ही ज़्यादा हार्श ब्लड फ्लो हो रहा है किसी भी वेल्व से, वो ऐसी वेल्व एक्टिव है या ऑब्स्ट्रक्टिव है तो एक साउंड प्रोड्यूस होगी, उसी को हम हार्ट मर्मर्स कह रहे हैं। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल लाइक कंसिडर करते हैं, ये वेंट्रिकल्स है नीचे, ये जो ओपनिंग ये नीचे जो दिख रहे हैं ये वेंट्रिकल्स है, और ये जो ओपनिंग दिख रही है मान लेते हैं ये वैल्व्स है। ठीक है, वैल्व्स बंद और ओपन अप होते हैं। ठीक है, अगर वेंट्रिकल्स डायस्टोलिक फेज में यानी कि रिलैक्स्ड फेज में तो वैल्व्स ओपन होते हैं और जो एट्रिया होती है वो कॉन्ट्रैक्ट करती है और जो ब्लड होता है वो फ्लो डाउन करता है वैल्व्स से के ज़रिए से वेंट्रिकल्स में। ठीक है, अगर ये वेल्व्स ही कंस्ट्रक्ट हो गए या ऑब्स्ट्रक्ट हो गए तो फ्लो ऑफ ब्लड कैसा होगा, बहुत ही ज़्यादा फोर्स से जाएगा, वॉयलेंसी से जाएगा। तो ये जो फोर्स और वॉयलेंसी से जो ब्लड फ्लो हो रहा है ना वेंट्रिकल्स में, और वेंट्रिकल से बाहर अगर ओर्टिक वेल्व से या फिर पल्मोनरी वेल्व से निकल रहा है, ठीक है, अगर यहाँ से वेंट्रिकल से भी अगर ब्लड निकल रहा है बहुत ही ज़्यादा फोर्स से, तो टर्बुलेंट ब्लड फ्लो हो रहा होगा तो उससे एक साउंड प्रोड्यूस होती है, वूशिंग साउंड्स, उसी को हम हार्ट मर्मर्स कह रहे हैं। ठीक है, तो ये जो मर्मर्स होते हैं ये डायग्नोस होते हैं अकॉर्डिंग टू द टाइम कि वो किस कार्डियक साइकिल में किस टाइम पे ये आ रहे हैं ये मर्मर्स, उसके हिसाब की नेमिंग्स रखते हैं। ठीक है, तो इसके लिए आपको कार्डियक साइकिल का बेसिक नॉलेज होना चाहिए, एंड वो बेसिक नॉलेज भी थोड़ी बहुत भी नॉलेज है तो दैट्स गुड। अदरवाइज़ आप इसके लिए हम पहले एक वीडियो बना चुके हैं, आप उसे रेफ़र कर सकते हैं प्लेलिस्ट में जा करके, मेरे चैनल पे विजिट करके। ओके फाइन, देन व्हाट आर द टाइप्स ऑफ हार्ट मर्मर्स। कितने टाइप्स के होते हैं मर्मर्स? होते हैं मेनली सिस्टोलिक, डायस्टोलिक और कंटिन्यूस। सिस्टोलिक मतलब आप समझ रहे हैं ना, सिस्टोल इज़ व्हाट, सिस्टोल इज़ कॉन्ट्रैक्शन। तो जो मर्मर्स ड्यूरिंग द कॉन्ट्रैक्शन प्रोड्यूस हो रहे हैं उन्हें हम सिस्टोलिक कहेंगे। ठीक है, डायस्टोलिक इज़ व्हाट, डायस्टोलिक इज़ रिलैक्सेशन। ठीक है, तो जो मर्मर्स ड्यूरिंग द रिलैक्सेशन प्रोड्यूस हो रहे हैं उन्हें हम डायस्टोलिक कहेंगे। और कंटिन्यूस इज़ लाइक जो मर्मर्स ड्यूरिंग द सिस्टोल यानी कि ड्यूरिंग द कॉन्ट्रैक्शन एंड ड्यूरिंग द डायस्टोल मतलब रिलैक्सेशन दोनों टाइम प्रोड्यूस हो रहे हैं उन्हें हम कंटिन्यूस कहेंगे। ठीक है, तो सिस्टोल का जो मर्मर होता है ये बिटवीन S1 एंड S2 होता है। ठीक है, S1 एंड S2 तो बेसिक नॉलेज है कि ये नॉर्मल हार्ट साउंड्स है। S1 क्यों होता है, क्योंकि जो अपने मिट्रल वैल्व्स और ट्राइकस्पिड वैल्व्स होते हैं, जो एट्रियोवेंट्रिकुलर वैल्व्स होते हैं, वो अगर क्लोज होते हैं तो S1 साउंड प्रोड्यूस होता है। एक बेसिक डायग्राम बना देते हैं। ठीक है, ये हैं एट्रियम्स और ये है वेंट्रिकल्स, ये लेफ्ट साइड राइट साइड। तो ये जो वेल्व्स होते हैं ना एट्रियोवेंट्रिकुलर वेल्व्स, जो एट्रियम और वेंट्रिकल के बीच में है, इनके क्लोजर से जो साउंड प्रोड्यूस होगा उसे हम S1 साउंड कहते हैं। ठीक है, एंड देन S2 इज़ द साउंड विच प्रोड्यूसेस ड्यूरिंग द क्लोजर ऑफ द ओर्टिक एंड द पल्मोनरी वेल्व्स, यानी कि जब ओर्टा और पल्मोनरी वेल्व्स क्लोज होते हैं तब ओर्टा यहाँ से निकल रहा होता है लेफ्ट वेंट्रिकल से। ठीक है, जब ये बंद होता है और पल्मोनरी वेल्व्स राइट वेंट्रिकल से निकल रहा होता है। ठीक है, जब ये दोनों वेल्व्स बंद होते हैं तो ये साउंड प्रोड्यूस होता है S2। ये दोनों ही नॉर्मल हार्ट साउंड है। ठीक है, मतलब कि ये फिजियोलॉजिकल हार्ट साउंड है। ठीक है, और अगर S1 और S2 के बीच अगर हमें मर्मर सुनने को मिलता है तो हम उसे सिस्टोलिक मर्मर कहते हैं। ठीक है, और फिर जो सिस्टोलिक मर्मर होता है वो फर्दर डिवाइड होता है अर्ली, मिड, लेट, पैन सिस्टोलिक। ठीक है, अर्ली मीन्स पहले, मिड मतलब बीच में अगर हो रहा है, और लेट मतलब लेट फेज में हो रहा है। ठीक है, और पैन सिस्टोलिक अभी हम बाद में पढ़ेंगे तो ये समझ में आ जाएगा क्यों इनकी नेमिंग ऐसी रखी है। इसी तरीके से डायस्टोलिक में भी अर्ली, मिड और लेट। ओके, एंड देन नॉर्मल के बाद एबनॉर्मल हार्ट साउंड्स भी पता होने चाहिए। एबनॉर्मल हार्ट साउंड्स होते हैं S3 एंड S4। S4 इज जनरली अगर वेंट्रिकल्स बहुत हाइपरट्रॉफीड हो जाते हैं या फिर वेंट्रिकल्स बहुत इनलार्ज हो जाते हैं तो इसलिए वो साउंड्स प्रोड्यूस हो रहे होते हैं। ठीक है, तो S4 के साउंड्स हैं। एडिशनल साउंड्स भी होते हैं हार्ट के, क्लिक्स, स्नैप्स होते हैं। हार्ट की स्ट्रक्चर पता होनी चाहिए। ठीक है, तो ये सबसे पहले होता है राइट साइड, दिस साइड, एंड देन हेयर इट इज़ लेफ्ट साइड। ठीक है, तो यहाँ पे पहले आता है एट्रिया, फिर आता है वेंट्रिकल। तो ये राइट एट्रियम, राइट वेंट्रिकल, लेफ्ट एट्रिया, लेफ्ट वेंट्रिकल। ठीक है, राइट एट्रिया और वेंट्रिकल के बीच में जो वैल्व होता है वो ट्राइकस्पिड वैल्व होता है। ठीक है, और लेफ्ट एट्रिया और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में जो वैल्व होता है उसे बाइकस्पिड या मिट्रल वैल्व कहते हैं। ठीक है, दोनों एट्रिया और वेंट्रिकल के बीच में वैल्व है तो दोनों ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वैल्व को AV वैल्व या एट्रियोवेंट्रिकल वैल्व कहते हैं।
फिर लेफ्ट वेंट्रिकल से ओटा अराइज होता है, तो ये ओटिक वाल्व है। और राइट वेंट्रिकल से जो पल्मोनरी आर्टरी अराइज होती है, तो ये पल्मोनरी वाल्व है। अब बात करते हैं हम सिस्टोलिक मर्मर की। तो सिस्टोलिक मर्मर का सबसे पहले हमें मैकेनिज़्म, किसी भी चीज़ को समझने से पहले मैकेनिज़्म पता होना चाहिए कि ये मर्मर क्यों अराइज हो रहा है। ठीक है, यहाँ पर अभी क्या हो रहा है, वेंट्रिकल्स का सिस्टोल यानी कि वेंट्रिकल्स का भी यहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है। तो वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट होकर के जो ब्लड है वो पुश आउट कर रहे हैं, किस में, ओटा में। और दूसरी साइड जो राइट वेंट्रिकल है वो किस में पुश आउट कर रही है, ये पल्मोनरी वाल्व है। ठीक है, तो पल्मोनरी वाल्व में पुश आउट कर रही है। ठीक है, तो अभी यहाँ पर जो ये वाल्व्स हैं, ओटिक वाल्व और पल्मोनरी वाल्व, क्योंकि ये ब्लड पुश आउट ही उसमें कर रही है, तो अभी ये वाल्व्स खुले रहने चाहिए प्रॉपर। ठीक है, ये अगर ये ब्लड यहाँ से निकल रहा है इन वाल्व्स के ज़रिए, तो वाल्व्स को भी प्रॉपर खुला रहना चाहिए। ठीक है, अगर वाल्व्स स्टेनोज्ड होंगी या बंद होगा तो यहाँ से ब्लड जो है वो टर्बुलेंसी के साथ, ठीक है, वॉल्यूम फ्लो के साथ आएगा। और अगर ब्लड वॉल्यूम फ्लो के साथ आएगा तो एक साउंड प्रोड्यूस करेगा जिसे हम मर्मर कहेंगे, और वो मिड डायस्टोलिक मर्मर होता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो ओटिक और पल्मोनरी वाल्व जो खुले रहने चाहिए वो नहीं प्रॉपर खुले हैं, क्योंकि वो स्टेनोज्ड हो गए हैं, इसलिए मिड डायस्टोलिक मर्मर हुआ है। मिड डायस्टोलिक इसलिए क्योंकि जो अर्ली फेज़ में अभी वाल्व ओपन है, स्टेनोज्ड है, लेकिन अभी ब्लड फिलिंग हो रही है प्रॉपर। लेकिन अभी जो वेंट्रिकल्स होते हैं वो प्रॉपर, अगर जो ब्लड को स्क्वीज आउट करने के लिए जो मिड फेज़ में आता है, बहुत एक्स्ट्रा कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, और उसके वजह से जो ब्लड है वो और टर्बुलेंसी के साथ फ्लो आउट हो रहा होता है, और इसीलिए यहाँ पर मिड डायस्टोलिक मर्मर सुनने को मिलता है हमें। दूसरी तरफ अभी यहाँ पे जो ओटा और जो पल्मोनरी वाल्व है वो खुले हुए हैं, तो अभी जो एवी वाल्व्स हैं, यानी कि ये मिट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व, एवी वाल्व्स जो हैं अभी, ठीक है, मिट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व्स, ये दोनों बंद रहने चाहिए। क्यों? क्योंकि अभी सिर्फ कनेक्शन लेफ्ट वेंट्रिकल और ओटा और राइट वेंट्रिकल और पल्मोनरी आर्टरी में है। ठीक है, तो ऊपर के जो वाल्व्स हैं ये बंद रहने चाहिए ताकि ब्लड जो फ्लो आउट वापस लाइन में हो जाए। लेकिन अगर ये एवी वाल्व नहीं क्लोज रहेंगे प्रॉपर, ठीक है, अगर एवी वाल्व प्रॉपर क्लोज नहीं रहेंगे तो ब्लड रिगर्जिटेट कर जाएगा। ब्लड रिगर्जिटेट कर जाएगा, किस में चला जाएगा, एट्रिया में चला जाएगा। तो यहाँ पर अर्ली सिस्टोलिक मर्मर सुनने को मिलेगा हमें, क्योंकि अभी जो वेंट्रिकल्स वो कॉन्ट्रैक्ट होना स्टार्ट ही हुए थे। और अगर ये जो वाल्व है, जो एवी वाल्व है, मान लेते हैं ये एवी वाल्व है और वेंट्रिकल्स अभी कॉन्ट्रैक्ट हो रहे हैं, तो अगर एवी वाल्व प्रॉपर क्लोज नहीं हो, बंद रहना चाहिए नहीं, और अगर ये क्लोज नहीं हुए तो ये जो कॉन्ट्रैक्ट होगा तो क्या होगा, ब्लड पुश आउट वापस चला जाएगा इसमें। ठीक है, ब्लड वापस चला जाएगा इसमें, तो ये एक मर्मर प्रोड्यूस करेगा, इसे हम अर्ली सिस्टोलिक मर्मर कहते हैं। ठीक है, और अभी हमने बोला जैसे कि सिस्टोलिक मर्मर जो होता है S1 और S2 के बीच में प्रोड्यूस होता है, तो यहाँ से S1 S2 ये नॉर्मल है। लेकिन अगर S1 और S2 में ये टर्बुलेंसेस ही हमें देखने को मिल रही है तो ये मिट्रल रिगर्जिटेशन की वजह से होता है। ठीक है, लेकिन अगर इसका कोई हमें शेप देखने को मिल रहा है, प्रॉपर डायमंड शेप, तो इसे हम ओटिक स्टेनोसिस की वजह से होता है। ठीक है, फाइनली जो हमने कहा था सिस्टोलिक मर्मर कितने पार्ट्स में डिवाइडेड था, अर्ली, मिड, लेट, पैन सिस्टोलिक। अर्ली में क्या होता है, एग्जाम्पल जो है बहुत सिंपल है, इसके नेम से याद कर लेते हैं, EARLY। E इज़ फॉर अर्ली, देन R इज़ फॉर रिगर्जिटेशन। तो अर्ली में रिगर्जिटेशन की वजह से हो रहा था। रिगर्जिटेशन किस में हो रहा था, क्योंकि एवी वाल्व से वो प्रॉपर क्लोज नहीं थे, इसीलिए एट्रिया में ब्लड वापस जा रहा था। तो यहाँ दोनों एवी वाल्व्स के नियम आएंगे, तो मिट्रल रिगर्जिटेशन और ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन। ठीक है, नेक्स्ट जो है मिड में किस लिए हो रहा है, सिस्टोलिक मर्मर क्यों प्रोड्यूस हो रहा है, क्योंकि स्टेनोज्ड है, वाल्व्स प्रॉपर खुले नहीं है। कौन से, ओटिक और पल्मोनरी, तो ओटिक स्टेनोसिस और पल्मोनरी स्टेनोसिस आएगा। देन लेट में मिट्रल वाल्व प्रोलैप्स की वजह से होता है, और पैन सिस्टोलिक मर्मर में क्योंकि क्रॉनिक मिट्रल रिगर्जिटेशन हो जाता है उसकी वजह से, और वेंट्रिकल सेप्टल डिफेक्ट की वजह से, यानी कि जो दो वेंट्रिकल्स हैं उनके बीच का जो सेप्टा है उसके डिफेक्ट की वजह से, क्योंकि दोनों ही वेंट्रिकल्स का प्रेशर डिफरेंट रहता है। अगर इसके सेप्टम में ही डिफेक्ट हो गया तो ब्लड का एक्सचेंज हो रहा है, तो यहाँ पे प्रेशर डिफरेंस है, इसकी वजह से टर्बुलेंसी हो जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं हम डायस्टोलिक मर्मर की। तो डायस्टोलिक मर्मर जो होती है, क्योंकि हमने पहले पढ़ा कि S1 और S2 के बीच जो होता है वो सिस्टोलिक होता है, क्योंकि इस टाइम पे क्या हो रहा होता है, कॉन्ट्रैक्शन होता है, और S2 और S1 के बीच में रिलैक्सेशन होता है। डायस्टोलिक मतलब रिलैक्सेशन के वक्त जो मर्मर प्रोड्यूस हो रहा है इसे डायस्टोलिक बोलेंगे। तो ये बिटवीन द S2 एंड S1 होता है, S2 एंड S1 के बीच में होता है। ठीक है, तो इसका जो कंसेप्ट है, यानी कि क्यों ये हो रहा है, प्रोड्यूसर मैकेनिज्म क्यों, अभी देखो क्या हो रहा है, वेंट्रिकल्स क्या हो रहे हैं, रिलैक्स हो रही है। किस लिए हो रही है, ताकि जो ब्लड एट्रियम से है, ऊपर वाले जो चैम्बर से जो ब्लड है वो आके इसमें प्रॉपर फिल हो जाए। ठीक है, तो अभी इस टाइम पे क्या होना चाहिए, ओटिक वाल्व्स और पल्मोनरी वाल्व्स वो दोनों बंद रहने चाहिए। ये एग्जाम्पल से ओटा के वाल्व से समझ रहे हैं, यहाँ पे ओटिक वाल्व है, इन्हें बंद रहना चाहिए। ठीक है, लेकिन अगर ये बंद नहीं रहे, अभी सिर्फ कनेक्शन एट्रिया और वेंट्रिकल्स के बीच में रहना चाहिए, ये ओटिक वाल्व्स बंद रहने चाहिए। लेकिन अगर ये बंद नहीं रहे तो क्या होगा, ब्लड रिगर्जिटेट कर जाएगा।
तो यहाँ पर ओटिक पल्मोनरी रिगर्जिटेशन की वजह से अर्ली डायस्टोलिक मर्मर सुनने को मिलेगा हमें। और दूसरी तरफ ये भी रहना चाहिए कि जो मिट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व यानी कि जो एवी वाल्व्स हैं अपने, वो प्रॉपर खुले रहने चाहिए, ठीक है। ये वाल्व्स जो हैं ये प्रॉपर खुले रहने चाहिए ताकि चेम्बर से आउटलेट प्रॉपर इसमें हो सके। लेकिन अगर ये प्रॉपर नहीं खुले हैं, स्टेनोज्ड हैं, तो मिड और लेट डायस्टोलिक मर्मर सुनने को हमें मिलेगा, ठीक है। तो ई इज़ फॉर अर्ली इज़ फॉर रिगर्जिटेशन, पहले हमने पढ़ लिया। तो अर्ली रिगर्जिटेशन में कौन से आ रहे हैं, ओटिक रिगर्जिटेशन और पल्मोनरी रिगर्जिटेशन की वजह से, क्योंकि अभी इस टाइम पे ये वाल्व्स बंद रहने चाहिए। इनके रिगर्जिटेशन से अगर हमें साउंड सुनने को मिल रहा है तो अर्ली डायस्टोलिक मर्मर। और अगर मिड और लेट में है तो किस लिए, क्योंकि अपने जो एवी वाल्व्स है वो स्टेनोज्ड हैं, तो मिट्रल स्टेनोसिस और ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस, ठीक है। लास्ट कम्स कंटिन्यूअस। कंटिन्यूअस में क्या होता है कि बोथ ड्यूरिंग द सिस्टोल एंड ड्यूरिंग द डायस्टोल दिस मर्मर ये हमें सुनने को मिलती है, ठीक है। इनके बहुत सारे रीजंस हैं, जिसमें पेटेंट डक्टस आर्टेरियोसिस होता है, ठीक है, एवी फिस्टुला हो सकता है, और अपना पल्मोनरी आर्टरी एट्रीजिया या कोरेक्शन ऑफ द ओर्टा या वीनस हम, ये सारे क्यों, क्योंकि इनमें जो मेन कंसेप्ट ये होता है ना, प्रेशर डिफरेंस की वजह से ये हो रहा होता है, ठीक है। तो दैट्स ऑल फॉर टुडे। आई होप ये टॉपिक आपको समझ में आ गया होगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड इफ़ यू हैव एनी क्वेरी तो आप कमेंट डाउन बिलो करिए, और अगर आप कोई नोट्स चाहिए तो भी कमेंट डाउन बिलो। थैंक यू।